हाय फ्रेंड्स, आज हम करने वाले हैं जियो फाई 2 की अनबॉक्सिंग। तो इसे हम ओपन करके देखते हैं। ओपन करने पर हमें यहाँ जियो फाई 2 डिवाइस मिलता है। और यहाँ पर हमें कुछ इंफॉर्मेशन वाउचर मिलता है, वारंटी वगैरह वगैरह। और आपको मिलती है बैटरी। इस बैटरी एल्केलाइन बैटरी है। वोल्टेज है इसका 4.35 वोल्ट और इसकी एमएच है 2300 mAh बैटरी। और यहाँ हमें देखने को मिलता है एक चार्जर। चलिए इसमें अब हम बैटरी प्लग इन करके देखते हैं। उसके लिए हमें इसको ओपन करना होगा। ओपन करने के बाद हमें एक एलईडी कार्ड स्लॉट और एक सिम स्लॉट दिखता है। यहाँ पर सिम लगेगी, तो यहाँ पर हम जियो सिम लगा देते हैं। अब बैटरी लगा देते हैं। बैटरी लगाने के बाद हम इसमें ढक्कन भी लगा देते हैं इसका। और आप इसमें देख रहे हैं यहाँ पर ये चार्जिंग पॉइंट है। यहाँ से आप इसको चार्ज कर सकते हैं। और ये WPS बटन, और इसको हम प्रेस करके रखेंगे ऑन करने के लिए। प्रेस करने के बाद आप देख सकते हैं इसमें सभी लाइट जल गई है। और ये लाइटें अब बंद हो जाएगी। बंद होने के बाद रेड का मतलब है लो सिग्नल एंड ग्रीन का मतलब है हाई सिग्नल। तो आपका जियो फाई रेडी टू यूज़ है। अब आप इसे अपने मोबाइल पीसी में यूज़ कर सकते हैं। इसको फर्स्ट टाइम यूज़ करने के लिए आपको जो इसका पासवर्ड है वो आपको इसके बॉक्स पर ही मिलेगा। मैं आपको दिखा देता हूँ। अगर आप फर्स्ट टाइम यूज़ कर रहे हैं तो आपको पासवर्ड यही डालना होगा जो बॉक्स पर लिखा हुआ है, आप देख सकते हैं। पासवर्ड चेंज करने के लिए सिंपल सा प्रोसेस है, उसका भी मैं वीडियो आपके लिए बना दूंगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक कर दीजिए और सब्सक्राइब कर लीजिए मेरे चैनल को।